आयरा क्या करने जा रही हो बेटा तुम? ये सब मैं खाने जा रही हूँ। क्या चीज? ये चिकन पकौड़े और ये सॉस और ये चाय और ये मम्मा की और ये पापा की। अच्छा, खाने जा रही हो? अच्छा। ये सब पैक करूँगी। आज बारिश भी हो रहा ना। हाँ। आज 30 तारीख और दिन थर्सडे, बरसात का टाइम है और आयरा खाने बैठी हैं चिकन और चाय के साथ।